हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है। वेलकम बैक हो गया तुम सबका एक अनदर वीडियो के अंदर। सो गाइस लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। यार बारात पे तो बहुत छोटे छोटे क्लिप हैं मेरे पास पड़े हुए, बट मैं फिर भी आपको दिखा देता हूँ वीडियो को। प्रॉपर व्लॉग तो मैं बना नहीं पाया, बट चलो देख लें, आप फिर भी देख सकते हैं। सो लेट्स मूव टू आवर वीडियो। शाय हनी हाय हनी सुनती है बैपनी मैं खाना कहती लैबनी जदाओ मनी ले तो कहती टिफनी यू सो फनी लगदी है रैचली सोनी है लैश तेरी तुझे मैं बिली तेरे तो वार दे मां मैं फ्यू मिली ते तेनू लगे जो कराई सो सिली मैनू कहती सरदा नहीं जट्टां नाले औखा मैनू कहती चाह नहीं पीनी पीनी मौका कहती मैनू हुण तां तू ले जा मकसीको वे नक वल देख जट्टा पा लिया मैं कोका कदे कहती आ ले लो ते ओ ले लो खड़ियां भी मैचिंगां जी दो ले लो लैंबुआं भी करनियां ने शो ले लो ते मैनू कहंदी यू ब्लैक मी येलो तो यार बस बारात की वीडियो इतनी ही थी मेरे पास। तो अब हम बारात से वापस घर की तरफ जा रहे थे झेलम। तो वो आपको सीन दिखाते हैं थोड़ा सा। तो गाइज़ यही थी आज की वीडियो। छोटे छोटे क्लिप थे मेरे पास, आपको बताया है कि मैंने प्रॉपर वीडियो नहीं शूट की। तो सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए दें इजाज़त। और यार सब्सक्राइब करो यार, जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब करो ताकि और अच्छी अच्छी मज़े की वीडियोज़ आएँ। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़, बाय।